हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लेसन 5 द स्नीज छींक के बारे में पढ़ेंगे। यह मध्य प्रदेश बोर्ड का 10वीं क्लास का लेसन है। तो आइए हम देखते हैं इस चैप्टर को। द नीस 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 में छींक होता है, छींकना, है ना। तो इस चैप्टर का जो नाम है छींक, इसकी हम एक्सरसाइज देखते हैं। कंसल्ट द डिक्शनरी, राइट द मीनिंग ऑफ दिस फ्रेजेस एंड यूज देम इन योर ओन सेंटेंस। शब्दकोश में देखें, इन वाक्यांशों का अर्थ लिखें और इनका अपने वाक्यों में प्रयोग करें। टेक ऑफ, बेल्ट स्पॉट, इन फ्रंट ऑफ, इन द कोर्स ऑफ टाइम, गेट आउट, है ना। तो आंसर देखिए, टेक ऑफ टू रिमूव, इसका मीनिंग जो है टू रिमूव मतलब हटाना। आफ्टर रीचिंग द हिल स्टेशन, बी टेक ऑफ समर क्लॉथ्स एंड वोर वूलन ड्रेसेस। फिर आपका आता है बेल्ट स्पॉट, बेयर स्पॉट मतलब खाली स्थान, है ना, बंजर। द ओल्ड मैन गॉट सम हेयर इन ब्लैड स्पॉट मतलब गंजा हो जाना। इन फ्रंट ऑफ, बिफोर, है ना, पहले, इसका मीनिंग। यूज, इन फ्रंट ऑफ माई हाउस देयर इज़ अ बिग मैंगो ट्री। इन द कोर्स ऑफ टाइम, विद इन अ लिमिट पीरियड मतलब एक समय अवधि के अंदर। यूज, इन कोर्स ऑफ टाइम ही गेव अवे ऑल हिज बैड हैबिट। नेक्स्ट आता है गेट आउट, टू लीव, भाग जाना या वहाँ से अलग हो जाना। द जनरल टोल्ड हिज जूनियर टू गेट आउट ऑफ हिज साइट, है ना। तो इसी आधार पे इनका मीनिंग दिया है और उसके बाद इनके सेंटेंस दिए। क्रेव, इसका मीनिंग टू मूव स्लोली। पेमेंट इसका मीनिंग जो है फुटपाथ। स्नीज, सडन एंड नॉइजी रिलाइज एयर थ्रो नोज मतलब जो अचानक से या बहुत ज़ोर से नाक से जो हवा निकलती है वो। मैलिस का जो मीनिंग है विश टू हार्म अदर, दूसरों को हानि पहुंचाने की इच्छा करना। स्पैटर, इसका है स्कैटर, घटा डालना। तो ये आपका चूज द करेक्ट ऑप्शन थे। सम ऑफ द वर्ड गिवन बिलो हैव बीन टेकन फ्रॉम द लेसन। कंसल्ट द डिक्शनरी and find out of the noun form of these verb. First one is done for you, है ना। वर्ब और नाउन जैसे प्रोहिबिट, प्रोविशन, डिफाइन, डेफिनेशन, अवॉइड, अवॉइडेंस, आइडल, आइडलनेस, कंसीडर, कंसिडरेशन। तो यहाँ आपके वर्ब दिए हैं और वर्ब से नाउन बने हुए हैं। आंसर दिस क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन, हु वॉज द चेरविकोव। चेरविकोव कौन था? चेरविकोव वॉज द माइनर ऑफिशियल। चेरविकोव एक छोटा अधिकारी था। व्हाट वॉज द चेरविकोव डूइंग इन द अपेरा हाउस। चेरविकोव थिएटर कक्ष में क्या कर रहा था? चेरविकोव वॉज वॉचिंग अ फेमस अपेरा इन द अपेरा हाउस। थिएटर कक्ष में चेरविकोव एक प्रसिद्ध थिएटर देख रहा था। व्हाट हैपेंड इन द
अपेरा हाउस, थिएटर कक्ष में क्या हुआ? इन द अपेरा हाउस चर्विकॉफ सडनली स्नीज्ड ऑन इन ओल्ड मैन, थिएटर कक्ष में चर्विकॉफ ने अचानक एक वृद्ध व्यक्ति के ऊपर छींक दिया। वाई डिड चर्विकॉफ फील एसेम्ड, चर्विकॉफ शर्मिंदा क्यों हो गया? चर्विकॉफ फेल्ट एसेम्ड टू सी दैट इन ओल्ड मैन वॉज वाइपिंग विथ ग्लोव्स हिज ब्लड स्पॉट एंड बैक ऑफ हिज नेक ड्यू टू हिज स्नीचिंग, चर्विकॉफ यह देखकर शर्मिंदा हुआ कि बूढ़ा व्यक्ति उसके छींकने के कारण टकला सिर व गले के पीछे अपने दस्ताने से पोंछ रहा था, है ना? ठीक, बॉल्ड स्पॉट जो है। हु वॉज द पर्सन ऑन हुम चर्विकॉफ स्नीज्ड, चर्विकॉफ ने जिस व्यक्ति के ऊपर छींका था वह कौन था? चर्विकॉफ स्नीज्ड ऑन जनरल ब्रेज़लॉफ हु वॉज जनरल इन द डिपार्टमेंटल ऑफ हाईवे, है ना? चर्विकॉफ ने जनरल ब्रेज़लॉफ के ऊपर छींका था जो कि हाईवे विभाग में जनरल था। व्हाट डिड चर्विकॉफ थिंक आफ्टर स्नीचिंग, छींकने के बाद चर्विकॉफ ने क्या सोचा? आफ्टर स्नीचिंग चर्विकॉफ थॉट दैट, सोचा कि ही मस्ट अपोलोगाइज जनरल ब्रेज़लॉफ, छींकने के बाद चर्विकॉफ ने सोचा कि उसे जनरल ब्रेज़लॉफ से क्षमा मांगनी चाहिए। व्हाट डिड चर्विकॉफ्स वाइफ एडवाइज हिम, चर्विकॉफ की पत्नी ने उसे क्या सलाह दी? चर्विकॉफ वाइफ्स एडवाइज हिम दैट ही मस्ट गो एंड अपोलोगाइज टू द जनरल एल्स he would think that he didn't know how to behave in society. Why did चर्विकॉफ die? चर्विकॉफ की मृत्यु क्यों हो गई? चर्विकॉफ died at and as he was repenting for a minor fault like snitching. He approached many a time for apologizing when General Brezhnev reacted him very readily in his office. He couldn't hear the insult and was deeply hurt. After reaching his house, he died quietly. चर्विकॉफ अंत में मर गया क्योंकि वह एक छोटी सी भूल के कारण पछतावा कर रहा था। उसने जनरल ब्रेज़िलॉफ को बहुत बार मनाने की चेष्टा की, परंतु जब वह जनरल ब्रेज़नेव ने बड़ा असभ्यतापूर्ण आचरण अपने ही दफ्तर में चर्विकॉफ के साथ किया तो वह अपमान उसे सहन नहीं हो पाया। अपने घर पहुंचकर शांति से वह मृत्यु को प्राप्त हो गया। चूज द करेक्ट ऑप्शन। Ivan Chervikov was a minor official. Fourth, Chervikov recognized the old man. He was General Brezhnev. Second, General Brezhnev. Chervikov
felt deeply ashamed because he had sneezed on old man accidentally. Chervikov addressed General Brazilov as Your Excellency. Your Excellency. ये चूज द करेक्ट ऑप्शन थे. लैंग्वेज प्रैक्टिस. पुट द वर्ब्स इन देयर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस. पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का फार्मूला आपको टेंस पास्ट परफेक्ट के वीडियोस में मिल जाएगा, तो उसका फार्मूला देख लीजिए आप. पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस एक वीडियो बना है, उसको पहले देख लीजिए. तो उसमें आपका सबसे पहले सब्जेक्ट रहेगा, प्लस हेड बीन रहेगा, प्लस फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, उसके बाद ऑब्जेक्ट सिंस फॉर, और बाद में क्या हो जाएगा आपका टाइम. सपना फाउंड द बुक सी इट फॉर 5 hours. तो इसमें क्या हो जाएगा आपका लुकिंग फॉर दिया है, तो लुकिंग फॉर मतलब सर्च आप, तो इसमें हो जाएगा सी हैड बीन लुकिंग फॉर. लुक फॉर है तो लुकिंग फॉर हो जाएगा. द बिजनेसमैन वेंट bankrupt. He blanks money for several years loss. तो इसमें he had been losing मालिनी felt tired. She had been swimming in the pond since morning, है ना. तो इनमें सब में आईएनजी लग जाएगा और हैड बीन का हेल्पिंग वर्ब जो है हैड बीन है ना, हैड बीन का यूज़ होगा, और जो वर्ब दी है उसमें आईएनजी लगा के फिलअप करना है. आई वॉज हाफ एन आवर्स लेट. आई ब्लैंक्स फॉर द बस 40 मिनट. तो वेट दिया है, तो इसमें आई हैड बीन वेटिंग. उसके बाद आई हैड बीन प्लेइंग टेनिस फॉर 2 hours. आई गॉट टायर्ड. यहाँ देखिए आपको आंसर सीट भी है. हैड बीन लुकिंग फॉर, हैड बीन लूजिंग, हैड बीन स्विमिंग, अभी हमने जो आपको बताया था, हैड बीन वेटिंग, हैड बीन प्लेइंग. तो इसमें आपको हैड बीन के साथ फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ करना है. फिर इसमें आपको राइट इन एप्लीकेशन टू द प्रिंसिपल फॉर यूजिंग स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट. तो टू द प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल रायसेन, सब्जेक्ट दिया है स्पोर्ट्स गेम सर्टिफिकेट. आई वॉन्ट टू स्टेट दैट आई हैव बीन अ वेरी गुड प्लेयर ऑफ वॉलीबॉल इन द स्कूल एंड हैव participated many time in the state level tournaments. I have got admission in Polytechnic College. I have to submit a sports certificate with the application form. Please issue me the sports certificate. Thanking you, yours obediently. है ना. तो ये आपकी क्या होगी सर्टिफिकेट. फिर आपका आता है यू आर एड इरफान स्टडिंग इन एक्सीलेंस स्कूल्स लखनऊ सेवनी. राइट इन एप्लीकेशन टू यूर प्रिंसिपल रिक्वेस्टिंग इशू द कैरेक्टर सर्टिफिकेट. अब आपको इसमें कैरेक्टर सर्टिफिकेट जारी करने के लिए, तो टू द प्रिंसिपल एक्सीलेंस स्कूल लखनऊ, सब्जेक्ट कैरेक्टर सर्टिफिकेट. आई वॉन्ट टू स्टेट दैट आई हैव बीन
a very good student in class 9th in the school. I have passed examination and have got admission in 10th class. I have to submit the character certificate with the application form. Please please issue me character certificate. Thanking you, yours obediently. है ना। तो ये एप्लीकेशन थी कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए, और पहली वाली जो थी वो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट के लिए। ओके, थैंक्स।